डीजीएसडी रिमिक्स कहते हैं बेटा मैं जिस महफिल में कदम रख दूं वहाँ और डीजे वालों का किस्मत फूट जाता है और जिस गली जिस नुक्कड़ और जिस चौराहे से मैं गुजरता हूँ वहाँ लोगों के घरों का कांच टूट जाता है और तो और वहाँ के लोग बस यही कहते हैं लगता है कि आज तो बिन बादल के बरसात हो जाएगा क्योंकि आज फिर से अपने शहर में आवाज का बादशाह শিমুলিয়া জুনিয়র সংঘ आ गया। आई एम तो ओवर हमें क्या डराएगा मौत का मंजर रूह का पूर्ति है जब हम दहाड़ देते हैं तेरे जैसे भड़वे की क्या औकात हम तो खेल खेल में भी शेरों के जबड़े फाड़ देते हैं लोग हमें प्यार से डीजीएसडी रिमिक्स